नमस्कार दोस्तों, काद्यांश किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ साबूदाना की स्पेशल नमकीन, जो कि हम व्रत में खाते हैं। तो किसी भी व्रत के दौरान हम खा सकते हैं। आप ज़रूर ट्राई करिएगा। 1 कप मैंने लिया है साबूदाना, 1/4 कप मूंगफली, कुछ काजू, कुछ बादाम और कुछ कटा हुआ गोला लिया है। काली मिर्च ले लें थोड़ी सी, और सेंधा नमक, थोड़े से करी पत्ता। तो अब एक कढ़ाई में तेल डाल लेते हैं और इसमें हम तलेंगे अपने साबूदाना को। तो ये देखिए, तेल को हमें अच्छे से गर्म होने देना है। और अब मैंने गैस का फ्लेम मीडियम रख लिया है और थोड़े से मैंने साबूदाना को डाल लिया है। अच्छे से चलाते रहें। 3 से 4 मिनट हमें अपने साबूदाना को पकाने में लगेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। तेल अच्छे से गर्म रहे, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो ये देखिए, ये अच्छे से अभी फूल रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो हमें यूँ चलाते रहना है। लगभग 3 से 4 मिनट मीडियम फ्लेम पे हमें चलाना है, और गैस का फ्लेम हमें लो बिल्कुल भी नहीं रखना है फ्रेंड्स। और ये देखिए, अब मैं इन्हें निकाल रही हूँ। तो अपनी झर को कढ़ाई के किनारे पे थोड़ी देर लगा के रखें, और एक्स्ट्रा तेल ताकि सारा जो है कढ़ाई में ही रह जाए। देखिए, मैंने सारे साबूदाने को निकाल लिया है। तो अभी मैं फिर से डाल रही हूँ। थोड़ा थोड़ा करके हमें डालना है एक समय पे, पूरा एक ही टाइम पे नहीं डाल देना है। और ये देखिए, अच्छे से चलाते रहें। ये तेल में डलते ही एकदम से फूल जाते हैं, लेकिन हमें 3 से 4 मिनट तक पकाना है ताकि ये अंदर से अच्छे से पक जाएं। और अभी अच्छे से झाड़ते हुए हमें निकाल लेना है। ये देखिए, मैंने 4 से 5 बार डाला है अपने इस 1 कप को, थोड़ा थोड़ा करके एक समय पे। और अब मैं मूंगफलियों को कर रही हूँ फ्राई। तो एक मैंने झर ले ली है, जिसमें मैंने डाल लिया है मूंगफली को, और एक स्पैचुला से मैं हिला रही हूँ। बस 1 मिनट लगेगा हमें इसे फ्राई करने में। गैस का फ्लेम यहाँ पे लो रखा है मैंने, क्योंकि तेल ऑलरेडी काफ़ी गर्म था। ये देखिए, फ्राई हो चुकी है मूंगफली। तो अब मैं उसी बाउल में निकाल लेती हूँ जिसमें मैंने साबूदाना निकाला है। अब मैं काजू, बादाम और जो ड्राई कोकोनट था वो भी तल रही हूँ। और इन्हें पकने में ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा, सिर्फ 30 सेकंड में ये पक जाएंगे। देखिए, गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। ये पक चुके हैं। तो सेम बाउल में मैं वापस से निकाल लेती हूँ। अब मैं गैस का फ्लेम कर दूंगी ऑफ, और डाल रही हूँ, ये देखिए, करी पत्ता डालने से जो बहुत ही मज़ेदार खुशबू आने वाली है हमारी नमकीन में। ये भी सेम बाउल में डाल लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, सभी चीज़ें मैंने सेम एक ही बाउल में निकाला है। तो अब मैं डाल रही हूँ काली मिर्च, आधी बड़ी चम्मच मैं काली मिर्च डाल रही हूँ। आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लीजिए। और ये है सेंधा नमक, रॉक सॉल्ट जिसे हम कहते हैं, जो कि डाइजेशन में काफ़ी हेल्प करता है हमारे फास्टिंग के टाइम में। ये प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ सॉल्ट होता है। तो इसीलिए हम सेंधा नमक को यूज़ करते हैं फास्ट के टाइम पे। तो सेंधा नमक मैंने 1.5 चम्मच लिया है, और अब मैं मिक्स कर रही हूँ। देखिए, अच्छे से मिक्स हो गया है। फ्रेंड्स, मुझे यकीन है आपको ये रेसिपी काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो आप प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइएगा, और ज़रूर ट्राई करिए। हम इस तरीके से भी अपने मसालों को मिक्स कर सकते हैं ताकि काली मिर्च और नमक अच्छे से हर एक चीज़ पे लग जाए। और ये देखिए, ये मैं ले रही हूँ कुट्टू व सिंघाड़े आटे की भुजिया, जो कि मार्केट में इजीली मिल जाती है। तो मैं ये भी थोड़ी सी डाल रही हूँ। बगैर इस नमकीन के भी हमारी साबूदाना की जो नमकीन है वो काफ़ी टेस्टी लगती है। तो ये देखिए, नमकीन मैंने कुट्टू के आटे की नमकीन डालने के बाद में अच्छे से अब मैं मिक्स कर रही हूँ। तो एक एयरटाइट कंटेनर में हम निकाल करके व्रत के टाइम पे खा सकते हैं। स्टोर करके रख लीजिए, पहले दिन बना करके आप रख सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें, और शेयर करें मेरी इस वीडियो को। और कमेंट सेक्शन में जाकर बताएं कि आपको मेरी ये नमकीन